मेरा नाम रीता है। मैं 25 साल की हूँ। एक्चुअली 1 हफ्ते से मुझे बहुत ज़ोर का सर्दी खाँसी हुआ था, तो मैं वही दिखाने आई थी, ठीक नहीं हो रहा था। डॉक्टर साहब ने मुझे दवा दिया, फेवरेफिट नाम है दवा का। मैं हफ्ते भर से कंटिन्यू कर रही हूँ, अभी 5 दिन ही हुआ है और पूरा मतलब बहुत सुधार है, ठीक हो गया मेरा सर्दी खाँसी। हाँ, बहुत कारगर है, मतलब मुझे तो बहुत पसंद आया ये।